क्या आप जानते हैं कि एरोप्लेन को उड़ने में कितने लीटर तेल की आवश्यकता होती है? एक सामान्य हवाई जहाज 900 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ता है। वो हर सेकंड में 4 लीटर तेल इस्तेमाल करता है और 1 मिनट में 240 लीटर तेल इस्तेमाल करता है। 1 किलोमीटर आगे बढ़ने के लिए 12 लीटर तेल लेता है और 1 घंटे में उड़ने में 14,400 लीटर तेल की खपत होती है, क्योंकि एक प्लेन का वजन 2 लाख किलो तक होता है और हवा में उड़ते हुए खुद को मेंटेन करने के लिए उसे इतनी तेल की आवश्यकता होती है। लेकिन डीजल या पेट्रोल का इस्तेमाल इसमें नहीं होता। इसमें अलग तरह के तेल का उपयोग होता है। क्या आपने एरोप्लेन में कभी यात्रा की है? कमेंट में जरूर बताना।